दोस्तों, क्या आपको पता है कि एक ऐसा रेलवे स्टेशन जहां सिर्फ 2 लोग यात्रा करते हैं? अगर नहीं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। ओडिशा के बिच्चूपाली रेलवे स्टेशन से रोजाना सिर्फ 2 ही लोग यात्रा करते हैं। इस रेलवे स्टेशन के हालात ऐसे हैं कि रेलवे को सिर्फ 20 रुपए की ही कमाई होती है। इस रेलवे स्टेशन को बनाने में लगभग 115 करोड़ रुपए की लागत आई है। यहाँ स्टेशन मास्टर से लेकर 4 कर्मचारी काम करते हैं। 3.5 लाख का खर्चा इस रेलवे ट्रैक को बनाने में आया था और ये बिच्चूपाली में स्थित है। जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो।